हवा में चमेली और नदी के पानी की खुशबू भरी थी। ये एक ऐसी रात थी जो रहस्यों और कहानियों से भरी हुई थी। एक रात जो अपने आप में एक कहानी कहती थी। एलारा अपने दाहिने हाथ पर उभरे हुए निशानों को छू रही थी, जो उस एक्सीडेंट की हमेशा याद दिलाते थे। ये निशान सिर्फ उसकी त्वचा पर नहीं, बल्कि उसकी आत्मा पर भी थे। वह उस दिन को कभी नहीं भूल सकती थी, जब उसकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल गई थी। हर बार जब वह अपने हाथों को देखती, उसे वही दर्द और वही यादें ताजा हो जाती। कितने साल हो गए थे जब उसकी उंगलियों ने वीणा पर नृत्य किया था। कितने साल हो गए थे जब उसकी आत्मा से संगीत बहता था। वह संगीत जो उसकी आत्मा का हिस्सा था, अब एक खोई हुई याद बन गया था। वह संगीत जो कभी उसकी पहचान था, अब एक धुंधली छवि बन गया था। लेकिन आज रात कुछ बदलने वाला था। आज रात मैं फिर कोशिश करूंगी। मैं फिर से उस संगीत को महसूस करूंगी जो कभी मेरी आत्मा का हिस्सा था। आज रात विलो क्रीक की फुसफुसाहट मेरे दर्शक होंगे। वे फुसफुसाहटें जो कहानियों और रहस्यों से भरी हुई हैं। उसकी रीढ़ में एक ठंडक दौड़ गई, जैसे किसी ने उसके दिल को छू लिया हो। लेकिन डर एक ऐसी विलासिता थी जिसे वह अब बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। डर को पीछे छोड़ते हुए उसने अपने अंदर की ताकत को महसूस किया। वह जानती थी कि उसे अपने डर का सामना करना होगा। वह जानती थी कि उसे अपने डर का सामना करना होगा, क्योंकि यही एकमात्र रास्ता था जिससे वह अपने पुराने जीवन को वापस पा सकती थी। विलेज वाले उसे रोती हुई विलो वाली औरत कहते थे, एक ऐसी औरत जो दुख और रहस्यों में डूबी हुई थी। वे उसकी कहानियों को सुनते और उसके बारे में बातें करते, लेकिन कोई भी उसकी असली कहानी नहीं जानता था। वह एक पहेली थी, एक रहस्य जो कभी सुलझ नहीं पाया। उनका मानना था कि उसके संगीत में एक शक्ति है, एक ऐसी शक्ति जो विलो क्रीक में भटकती हुई बेचैन आत्माओं को शांत कर सकती है। वे मानते थे कि उसका संगीत जादुई था, एक ऐसी शक्ति जो विलो क्रीक में भटकती हुई बेचैन आत्माओं को शांत कर सकती है। वे आत्माएं जो रात के अंधेरे में भटकती थीं, उसके संगीत से शांति पा सकती थीं। एलारा को आत्माओं के बारे में यकीन नहीं था, लेकिन वह जानती थी कि आज रात वह अपने लिए बजा रही है। वह जानती थी कि उसे अपने अंदर की आवाज को सुनना होगा, लेकिन वह जानती थी कि आज रात वह अपने लिए बजा रही है। वह जानती थी कि उसे अपने अंदर की आवाज को सुनना होगा। वह अपने लिए बजा रही है। आज रात वह उस औरत को याद करने के लिए बजा रही है जो वह कभी थी, वह औरत जो कभी संगीत में जीती थी। आज रात वह उस औरत को याद करने के लिए बजा रही है जो वह कभी थी, वह औरत जो कभी संगीत में जीती थी। आज रात फिर से जीवित हो उठेगी। विलो क्रीक समय में खोया हुआ एक विलेज था, एक ऐसा स्थान जहां समय ठहर सा गया था, जो पवित्र गंगा के किनारे बसा हुआ था। प्राचीन बरगद के पेड़ जिनकी शाखाएं आकाश को छूती थीं, उनकी जड़ें टेढ़ी मेढ़ी उंगलियों की तरह आपस में गुंथी हुई, जैसे किसी प्राचीन रहस्य को छुपा रही हो। मुगल कालीन ढांचों पर लंबी परछाई डालती थीं। ये ढांचे अब खंडहर बन चुके थे, लेकिन उनकी कहानियां अब भी जीवित थीं। हवा में प्रार्थनाओं की गूंज और मंदिर की घंटियों की दूर की आवाज गूंज रही थी। ये आवाजें विलेज की आत्मा को जीवित रखती थीं। फिर भी शांति के नीचे एक बेचैनी छाई हुई थी, एक अनकहा डर जो हर दिल में बसा हुआ था। सुना क्या? किसी ने कहा कि रात में कुछ अजीब आवाजें सुनाई दी थीं। एक महिला फुसफुसाई। उसकी आवाज पत्थर पर कपड़े धोने की लयबद्ध आवाज से मुश्किल से सुनाई दे रही थी। उसकी आवाज पत्थर पर कपड़े धोने की लयबद्ध आवाज से मुश्किल से सुनाई दे रही थी। ये आवाजें विलेज के रहस्यों का हिस्सा थीं। रोती हुई विलो वाली औरत आज रात बजा रही है। उसकी रोने की आवाज दिल को चीर देने वाली थी। चुप आशा, उसका नाम इतनी लापरवाही से मत लो। आत्माएं वे सुनती हैं, वे हमारे बीच ही हैं। विलो क्रीक कहानियों पर पलता था, पीढ़ियों से चली आ रही कहानियां, प्यार और नुकसान की, विश्वासघात और बदले की कहानियां। ये कहानियां विलेज के हर कोने में बसी हुई थीं। विश्वासघात और बदले की कहानियां, ये कहानियां विलेज के हर कोने में बसी हुई थीं। कहानियां जो विलेज से सुबह की धुंध की तरह चिपकी हुई थीं, उसकी सच्चाइयों को छुपा रही थीं। धुंध में छुपे रहस्य जो कभी उजागर नहीं हुए, उसकी सच्चाइयों को छुपा रही थीं। विलो क्रीक का हर कोना एक नई कहानी कहता था, एक नई रहस्य की परत खोलता था। पुरानी वीणा एक फीकी रेशमी कपड़े पर रखी थी। उसकी पॉलिश की हुई लकड़ी टिमटिमाती हुई दीपक की रोशनी में चमक रही थी। एलारा ने अपने अच्छे हाथ से उसकी चिकनी सतह पर फेरा। उसका स्पर्श झिझकता हुआ, लगभग श्रद्धापूर्ण। हर मोड़, हर झल्लाहट यादें संजोए हुए थी।
हंसी और साझा सपनों की यादें, मीठी कड़वी पीड़ा से सराबोर यादें। तुम ये कर सकती हो एलारा। वह फुसफुसाई। उसकी आवाज सन्नाटे में मुश्किल से कांप रही थी। उसकी उंगलियां कड़ी और अटल तारों पर अपनी जगह पा गईं। जो पहला स्वर निकला वह झिझकता हुआ था। एक घायल पक्षी उड़ान भर रहा था। यह लड़खड़ाया, लगभग मर गया, लेकिन एलारा ने दबाया। उसकी उंगलियां कांप गईं। दर्द उसकी सीमाओं की एक ज्वलंत याद दिलाता था। वीणा से जो राग बह रहा था वह मेरी जवानी का आनंदमय झरना नहीं था। यह एक उदास धुन थी, एक टेपेस्ट्री जो दुहक और लालसा के धागों से बुनी गई थी। हर सुर एक आंसू था, एक खामोश चीख जो मेरी आत्मा के अंदर के उथल पुथल को प्रतिध्वनित कर रही थी। संगीत खुली खिड़की से बहता हुआ रात में एक फुसफुसाते हुए स्वीकारोक्ति की तरह फैल गया। यह विलो क्रीक की संकरी गलियों से होकर गुजरा। इसके निवासियों के घरों और दिलों में रिस गया। ग्रामीण रुक गए, उनके काम भूल गए, उनकी फुसफुसाहट शांत हो गई। उन्होंने सुना, उन्होंने महसूस किया। विलेज पर सन्नाटा छा गया। अगरबत्ती और अनकही आशंकाओं से भरी हवा एक अपरिचित ऊर्जा से चटक रही थी। सख्त किसानों की आंखों में आंसू आ गए। उनके कठोर हाथ प्रार्थना की माला पकड़े हुए थे। हाथों में हाथ डाले युवा प्रेमियों ने अपनी रीढ़ में एक कंपकंपी महसूस की, किसी गहरी और बेचैन करने वाली चीज का एक साझा अनुभव। गंगा किनारे एक अकेली आकृति चांदनी में नहाई हुई खड़ी थी। उसके सख्त गाल पर एक अकेला आंसू बह निकला। उसने अपनी आंखें बंद कर ली। संगीत उस पर छा गया। उसे साझा सपनों और फुसफुसाते वादों के समय में वापस खींच लिया। उसे उसकी हंसी याद आई। जब वह बजाती थी तो उसकी आंखें कैसे चमक उठती थीं। उसे गाना याद आया, उनका गाना। यह उनका गाना था, एक राग जो एक मानसून की रात तारों से जगमगाते आकाश के नीचे पैदा हुआ था। लियाम, विलेज का बार्ड, अपनी भावपूर्ण आंखों और शरारती मुस्कुराहट के साथ उसे राग सिखाया था। उन्होंने अपनी आशाओं और सपनों को संगीत में उंडेल दिया था। उनका प्यार हर सुर में बुना हुआ एक मौन सामंजस्य था। याद तेज और मीठी कड़वी सालों से फटी हुई थी। लियाम, मेरा लियाम चला गया था। गंगा की विश्वासघाती धाराओं ने उसे बहुत जल्द ले लिया था। अब केवल उसकी स्मृति ही बची थी, मेरे द्वारा बजाए गए संगीत में एक भूतिया प्रतिध्वनि। जैसे ही आखिरी सुर रात में विलीन हो गया, एक अजीब सी खामोशी ने पूरे विलेज को घेर लिया। विलेज में एक सामूहिक आह भर गई। हर कोई जानता था कि कुछ अनहोनी होने वाली है। उसके बाद जो सन्नाटा छाया वह पहले से कहीं ज्यादा भारी, ज्यादा गहरा था। यह सन्नाटा सिर्फ बाहरी नहीं था, बल्कि लोगों के दिलों में भी उतर गया था। रोती हुई विलो वाली औरत ने बजाया था। उसका संगीत जैसे किसी पुराने दर्द को फिर से जगा रहा था। उसका संगीत उनकी परेशान आत्माओं पर मरहम था। हर सुर में एक दिलासा था, एक उम्मीद की किरण। फिर भी विलो क्रीक के रहस्य जैसे किसी गहरे जंगल में छिपे हुए हों, उस नदी की तरह जो उसके दिल से होकर गुजरती थी, बहते रहे। उनकी गहराई अथाह, जैसे किसी अनजाने रहस्य की प्रतें। उनके रहस्य हवा में फुसफुसाते रहे। हर झोंके में एक नई कहानी थी, एक नया रहस्य। एलारा खिड़की के पास खड़ी थी। उसकी आंखों में एक अनकही बेचैनी थी। उसका जख्मी हाथ वीणा पर टिका हुआ था। हर तार में उसकी पीड़ा झलक रही थी। संगीत चला गया था, लेकिन उसकी प्रतिध्वनि हवा में बनी हुई थी, जैसे कोई पुरानी याद। एक नाजुक आशा अंधेरे में जड़ें जमा रही थी। यह आशा एक नए सवेरे की प्रतीक्षा कर रही थी। उसने गांव की ओर देखा। उसकी आंखों में एक नई चमक थी, भोर की पहली किरणों के नीचे झिलमिलाती नदी की ओर। यह दृश्य उसे एक नई उम्मीद दे रहा था। उसके पास जवाब नहीं थे, लेकिन उसके दिल में एक नई उम्मीद थी। लेकिन आज रात, सालों में पहली बार उसने अपने ऊपर शांति की भावना महसूस की। टूटा हुआ राग, उसका त्रुटिपूर्ण प्रदर्शन जैसे किसी पुराने घाव को भर रहा था। विलो क्रीक की आत्मा को छू गया था। यह एक नई शुरुआत का संकेत था, और आज रात के लिए इतना ही काफी था। यह शांति, यह उम्मीद, यही उसकी सबसे बड़ी जीत थी।